बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर, आज रहमान ज़नी फार्म हाउस में आपको हम बताएंगे ग्रीन पैरेट। तो देखें हमारा ग्रीन पैरेट, आपको शौक करवाते हैं इसका। तो व्यूअर्स, आपने देखा हमारा ग्रीन पैरेट, हमने आपको शौक करवाया। तो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।